जय गुरु जी। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। 13वीं अष्टपदी। संत के दुखन आर्जा घटे, संत को दोष लगाने से आयु घटती है। संत के दुखन जमते नहीं छूटे, संत को दोष लगाने से यमों से नहीं छूटता। संत के दुखन सुख सब जाए, संत को दोष लगाने से सभी सुख चले जाते हैं। संत के दुखन नरक में पाए, संत को दोष देने से नरक में पड़ते हैं। संत के दुखन मत होए मलिन, संत को दोष देने से अपनी ही बुद्धि गंदी हो जाती है। संत के दुखन शोभाते हीन, संत को दोष लगाने से स्वयं शोभा से रहित हो जाता है। संत के हते कौ रखे न कोई, संत के मारे को कोई नहीं रखता। संत के दुखन थान भ्रष्ट हुए, संत को दोष देने से मन गंदा हो जाता है। संत कृपाल कृपा जे करे, यदि कृपालु संत कृपा कर दे। नानक संत संग निंदक भी तरे, हे नानक संत के साथ साथ निंदक भी तर जाते हैं। संत के दुखन ते मुख भवे, संत को दोष देने से मुख टेढ़ा हो जाता है। संत के दुखन काग ज्यो लवे, संत को दोष देने वाला कौवे की भांति भटकता है। संत के दुखन सर्प जोन पाए, संत को दोष देने वाला सांप की योनि में जाता है। संत के दुखन त्रिगद जोनी किरमाए, संत को दोष देने से कीटों और कृमियों की योनि में जाना पड़ता है। संतन के दुखन तृष्णा में जले, संत को दुख देने से वासना में जलता है। संत के दुखन सबको छले, संत को दोष देने वाला सबको छलता है। संत के दुखन तेज सब जाए, संत को दोष देने से सब तेज और प्रताप चला जाता है। संत के दुखन नीच नीचाए, संत को दोष देने से नीचों से नीच होता जाता है। संत दोखी का था को नाए, संत को के दोखी को कहीं कोई स्थान नहीं है। नानक संत भावे ता ओ भी गत पाए, हे नानक यदि संतों को अच्छा लगे तो वो भी मुक्ति को प्राप्त कर लेता है। संत का निंदक महा अतताई, संतों की निंदा करने वाला सबसे बड़ा पापी है। संत का निंदक खिन टिकन न पाई, संत का निंदक एक क्षण भी नहीं टिकता। संत का निंदक मां हत्यारा, संतों की निंदा करने वाला सबसे बड़ा हत्यारा है, सबसे बड़ा घातक है। संत का निंदक परमेश्वर मारा, संत के निंदक को ईश्वर की मार होती है। संत का निंदक राजतेहीन, संत का निंदक राज्यहीन होता है। संत का निंदक दुखिया अरुदीन, संत का निंदक दुखी और आतुर होता है। संत के निंदक को सरब रोग, संत के निंदक को सभी रोग लगते हैं। संत के निंदक को सदा विजोग, संत के निंदक को हमेशा बिछोड़ा होता है। संत की निंदा दोख में दोख, संत की निंदा जो करता है वह सब दोषों से बड़ा दोष है। नानक संत भावेता उसका भी होए मोक, लेकिन नानक यदि संत को अच्छा लगे तो उसकी भी मुक्ति हो जाती है। संत का दोखी सदा अपवित्र, संत का दुश्मन सदा गंदा होता है, सदा अपवित्र होता है। संत का दोखी किसी का नहीं मित्र, संतों का जो दुश्मन होता है वो किसी का भी मित्र नहीं होता। संत के दोखी को डांड लागे, संत के दुश्मन को सदा दंड लगता है। संत के दोखी को सब त्यागे, संत के दुश्मन को सभी छोड़ जाते हैं। संत का दोखी महाअहंकारी, संत का दुश्मन सबसे बड़ा अहंकारी होता है। संत का दोखी सदा विकारी, संत का दुश्मन सदा बुरे काम करता है। संत का दोखी जन्मे मरे, संत का दुश्मन जन्मता और मरता रहता है। संत की दुखना सुखते टरे, संत का दुश्मनी वो उसको कोई भी सुख नहीं प्राप्त होते, वो सुखों से रहित होता है। संत के दोखी को नहीं ना ही ठाओ, संत के दुश्मन का कोई स्थान नहीं है। नानक संत भावेता लय मिलाए, हे नानक संत को अच्छा लगे तो वो ईश्वर से मिला लेता है। संत का दोखी अध बीज ते टूटे, संत का दुश्मन आधे रास्ते में ही टूट जाता है। संत का दोखी किते काज न पहुँचे, संत का दुश्मन किसी काम को अपने सिरे पर नहीं पहुंचा पाता। संत का दोखी को उद्यान भ्रमाइए, संत का दुश्मन जंगल में भटकता रहता है। संत का दोखी उज्जड़ पाइए, संत का दुश्मन कुमार्ग पर डाला जाता है। संत का दोखी अंतर ते थोथा, संत का दुश्मन भीतर से थोथा होता है। जो सांस बिना मृतक की लोथा, जैसे सांस के बिना एक मुर्दे की लाश पड़ी होती है, उसी प्रकार जो संत का दोखी होता है वो अंदर से थोथा होता है। संत के दोखी की जड़ किछ नाए, संत के दोखी को
की जड़ कुछ भी नहीं होती। आपन बीज आपे ही खाए, वे स्वयं ही बीजता है और स्वयं ही खाता है। संत के दोखी को अवर ना राखन हार, संत के दुश्मन को कोई रखने वाला नहीं होता। नानक संत भावेता लय उबार, हे नानक यदि संत को अच्छा लगे तो वो उसका भी बेड़ा पार कर देता है। संत का दोखी होए हो, संत का दोखी इह विल लाए, संत का दुश्मन ऐसे विलकता है ज्यो जल बिन मछली तड़फड़ाए, जैसे पानी के बिना मछली तड़फती है। संत का दोखी भूखा नहीं राजे, संत का दुश्मन भूखा रहता है, वो कभी रजता नहीं है। जो पावक ईंधन नहीं ध्रापे, जैसे अग्नि में जितनी मर्जी लकड़ी डालते जाओ वो अग्नि की क्षुधा शांत नहीं होती, ऐसे ही संत का जो दुखी होता है वो भी हमेशा भूखा ही रहता है, उसकी भी क्षुधा शांत नहीं होती। संत का दुखी छुटे अकेला, संत का दुश्मन अकेला रह जाता है। ज्यो बुआदी तिल खेत महे दुहेला, जैसे तिल की खाली फली खेत में पड़ी रहती है। संत का दुखी धर्म ते रहत, संत का दुश्मन धर्महीन होता है। संत का दुखी सदा मिथ्या कहत, संत का दुश्मन सदा झूठ कहता है। कृत निंदक का धुर ही पया, निंदकीय कार आदि से ही पड़ी हुई है। नानक जो तिस भावे सोई थिया, हे नानक जो उसे भाता है वही होता है। संत का दोखी विगड़ रूप होए जाए, संत का दुश्मन कुरूप हो जाता है। संत के दोखी को दरगाह मिले सजाए, संत के दुश्मन को दरगाह में सजा मिलती है। संत का दोखी सदा सहकाइए, संत का दुश्मन सदा सहकता रहता है। संत का दोखी ना मरे ना जीवाई, संत का दुश्मन ना जीता है ना ही वो मर पाता है। संत के दोखी की पूजे ना आशा, संत के दुश्मन की कोई भी आशा पूर्ण नहीं होती। संत का दोखी उठ चले निराशा, संत का दुश्मन निराश होकर मरता है। संत के दोखी ना तृष्टे कोई, संत से दुश्मनी करने पर कोई भी सही नहीं रहता। जैसा भावे तैसा कोई होए, जैसा भाता है उसी तरह का हो जाता है। पया कीर्तन मेटे कोई, किए हुए कर्मों में पड़ने से कोई मिटता नहीं है, किए हुए कर्म कभी मिटते नहीं हैं। नानक जाने सच्चा सोए, हे नानक वह सच्चा जानता है। सब गढ़ तिसके हो करने हार, ये सभी शरीर उसके हैं और वही करने वाला है। सदा सदा तिसको नमस्कार, उसे सदा सदा नमस्कार है। प्रभु की उस्तत करो दिन रात, उस प्रभु की स्तुति हमेशा दिन और रात में करते रहना चाहिए। तिसे ध्याओ सास गिरास, उसे हमेशा आते जाते श्वासों से सिमरन करते रहना चाहिए। सब कुछ वर्ते तिसका किया, सब कुछ उसका किया होता है। जैसा करे तैसा को थिया, जैसा वो करता है वैसा ही हो जाता है। आपन खेल आप करने हार, अपना खेल वो स्वयं ही करने वाला है। दूसर कौन कहे विचार, दूसरा कौन ये विचार कर सकता है। जिसनु कृपा करे तिस आपन नाम दे, जिस पर दया करता है उसे अपना नाम दे देता है। वड भागी नानक जन से, हे नानक और वो बड़े भाग्यों वाला होता है जिस पर वो कृपा करके अपना नाम देता है। श्लोक तजो स्यानप सुरजनो, सिमरो हर हर राय, एक आस हर मन रखो, नानक दुख भरम भव जाए। अर्थात हे श्रेष्ठ बुद्धि वालों, अपनी सियानपत छोड़ दो, उस हरि का सिमरन करो और उस एक हरि की आशा को ही मन में रखो, क्योंकि हे नानक वही उसका नाम सिमरन करने से हमारे सब दुख भय और भ्रम मिट जाते हैं। शुक्राना गुरुजी, कुछ गलती हो गई हो तो माफ़ कर दीजिएगा। जय गुरु जी।